Hello guys, hi. Welcome to Roy Digital and this is Hrishikesh, your digital marketing friend. I hope you people can hear me. I hope you people can see me. And yes, I'm very excited for this session because today we are going to be a lot of people here. And I hope you people have all the questions ready for this particular session. So guys, how many of you are here? Do say hi in the comment section because my comment section is in front of me and I can read all of your comment as your chat. Now, thank you very much, Mukesh, for your first reward. I can see that, yes, people have started joining us. And I'm very excited. How about you? Tell me, guys. So, this session is going to be bilingual, Hindi, English. We will talk about who is comfortable, we will talk about that language. So, guys, this is a live session from Roy Digital. And I hope this is going to be good. मैं पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों के क्वेश्चंस को आंसर करने के लिए एंड जिसमें मैं थोड़ा सा नहीं कर पाऊंगा उसके लिए आई एम जस्ट अपोलोजाइजिंग फॉर द सेम सो नाउ आई कैन सी दैट हाय निखिल हाय प्रफुल्ल आई कैन सी यू पीपल नाउ एंड देयर आर फ्यू नेम्स हु आर सेइंग हाय बट देयर इज यूजर नेम आई कैन सी दैट लेजेंड इनसाइड आई डोंट नो द नेम ऑफ दैट पर्टिकुलर पर्सन हाय लेजेंड हाय रश्मि Hi, Praful. Techni Plus again. This is a username. I cannot pronounce the name of that particular person. So, guys, I hope you people are here. So, guys, question answer session. मैं हमेशा excited रहता हूँ इस particular day के लिए because इस time पे मुझे बहुत सारे questions मिलते हैं which I really love to answer. So, digital marketing एक बहुत अच्छा खासा platform बनता जा रहा है on a daily basis. India बहुत ज़्यादा grow कर रहा है guys digital marketing में because everything is you know going digitalized. Internet marketing बहुत स्ट्रॉन्गली अपना होल्ड कर रही है मार्केट में अगर आप लोगों ने अभी तक स्टार्ट नहीं किया है तो आई वुड प्रेफर कि आप लोगों ने बहुत बहुत मेहनत की होगी ड्यूरिंग माय लाइव सेशन सीखने में समझने में बट उसके बाद भी कभी कभी कुछ कमी पेशी रह जाती है बिकॉज क्वेश्चन मतलब सिर्फ कोर्स कर लेना इज नॉट इनफ देन उसके बाद आपका कोई सहारा होना चाहिए सम हेल्पिंग हैंड हु कैन हेल्प यू टू आंसर योर क्वेश्चन विच यू विल बी फेसिंग इन योर लाइफ सो नाउ आई कैन सी दैट येस पीपल स्टार्टेड आस्किंग क्वेश्चन द फर्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम निखिल आई होप यू कैन सी दैट सर इज अ डीएम लाइफ टाइम स्किल ऑफकोर्स देखो निखिल द वन थिंग डिजिटल मार्केटिंग इज अ लाइफ टाइम स्किल और नॉट आई डोंट नो बिकॉज राइट नाउ इट इज अ रियल प्रेजेंट आई वोंट से इट इज अ फ्यूचर इट इज अ प्रेजेंट राइट सो जब तक इंटरनेट हमारे साथ है इंटरनेट से ऊपर की कोई टेक्नोलॉजी वी आर नॉट रिसीविंग सो टिल देन टाइम डिजिटल मार्केटिंग इज अ लाइफ टाइम स्किल सो आई वुड से डिजिटल मार्केटिंग सीखने के बाद जो सबसे बड़ा बेनिफिट होने वाला है कि यू कैन सेल एनीथिंग ऑनलाइन लाइक फॉर एग्जांपल इफ यू आर गोइंग फॉर योर ओन बिजनेस सो यू कैन सिंपली गो एंड प्रमोट योर ओन बिजनेस इफ यू वांट टू गो फॉर अ जॉब सो इन एवरी जॉब देयर इज अ कंपनी हु प्रमोट देयर ओन प्रोडक्ट सो दे विल आस्क यू टू प्रमोट देयर प्रोडक्ट लाइक एज अ डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव और मैनेजर देयर सो यस इट इज अ लाइफ टाइम स्किल आई वुड से यू कैन यूज दिस स्किल फॉर एनीथिंग everything to promote to convert or to get as a kind of a business profit margin whatever you can say yes digital marketing is a lifetime thing so now I can see that Techni has a question is Ahrefs enough to start with SEO analytics websites yes Ahrefs is one of the best tool along with SEMrush Ahrefs so this will help you to give you a kind of a idea that what your competitor does and what the people are using kind of a backlinks and everything so her keyword ka kitna volume hai kya hai nahi hai so everything Ahrefs is good I'm giving you a thumbs up for it so if you have any kind of a source from where you're getting you can get this Ahrefs so I would say aap logo kar lena chahiye now unknown wonder has a question hi please tell the scope of the digital marketing in India huge क्योंकि अगर मैं बताऊं कि जब मैंने स्टार्ट किया था डिजिटल मार्केटिंग तभी उसका इतना स्कोप था आज से ऑलमोस्ट लाइक यू नो 9-10 इयर्स पहले तभी मुझे स्कोप दिख गया था तभी दैट इज द रीजन यू नो आई डिड नॉट परस्यू माय ग्रेजुएशन फ्रॉम देयर लाइक आफ्टर ग्रेजुएशन आई डिड नॉट डू एनीथिंग लाइक नो पोस्ट ग्रेजुएशन नथिंग सो आई लेफ्ट दैट बिकॉज आई फाउंड दैट यस इंडिया हैज अ बिग स्कोप ऑफ डिजिटल मार्केटिंग व्हाई बिकॉज इंडिया हैज अ बिग पॉपुलेशन हु आर एक्सेप्टिंग टेक्नोलॉजीज लाइक इंटरनेट एवरी डे सो यस इट इज अ स्कोप इज देयर एवरी कंपनी इज यूजिंग डिजिटल मार्केटिंग टू प्रमोट देयर प्रोडक्ट एंड सर्विसेज सो ऑफ कोर्स नी संकोच डिजिटल मार्केटिंग एक बहुत अच्छा स्कोप है इंडिया में the question sir as I have started motivational blog good so it will be good to create in it both the language hindi and english or should I choose a single language sabse pehle mukesh depend karta hai ki aapke jo audience targeting hai aap kis audience ko target karna chahte ho dekho ek bar research karo ki motivational blog ke jo audience hai unka jo maximum जो इंक्लिनेशन है वो किस तरफ है हिंदी के ब्लॉग में या इंग्लिश के ब्लॉग में या फिर इनफैक्ट आप ज्यादातर ओल्ड एज के लोगों को टारगेट करना चाहते हो या फिर यूथ को टारगेट करना चाहते हो अगर यूथ को भी टारगेट करना चाहते हो तो किस टाइप के यूथ को टारगेट करना चाहते हो एजुकेशनल यूथ या फिर लाइक यू नो अनएजुकेटेड यूथ तो उस पर डिपेंड करेगा तो आई वुड सजेस्ट यू कि इंग्लिश को रखना बेटर है अदरवाइज अगर आप हिंदी भी करना चाहते हो देयर इज नो प्रॉब्लम इन इट यू कैन सिंपली गो विद अ हिंदी ब्लॉग ऑल्सो बट अगर आप दोनों को एक ही साइट में करना चाहते हो दैट इज ऑल्सो गुड कि आप क्या करो कि एक ही का हिंदी वर्जन और इंग्लिश
इंग्लिश वर्जन दोनों लिखो, और जब भी कोई इंग्लिश वर्जन को ओपन करें, आप इंग्लिश वर्जन अगर रैंक कर रही है तो उसमें कहीं लिंक दे दो कि द सेम थिंग यू कैन गेट इन हिंदी ऑल्सो, तो हिंदी का लिंक दे दो जो कि दूसरे ब्लॉग में पब्लिश होगा, मतलब दूसरे पेज में हिंदी का ही एक कन्वर्जन होगा उसका, तो उसको आप वहां पर लिंक कर सकते हो और हिंदी वाले में आप इंग्लिश को लिंक कर सकते हो. सो इन बोथ द वे यू कैन डू दैट. सो गाइज, अभी तक आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू हैवंट सब्सक्राइब दिस चैनल, सो आई वुड से प्लीज सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज सब्सक्राइब करने से बेनिफिट ये होगा कि यू पीपल विल बी गेटिंग माई लाइव सेशन ऑल द टाइम. जब भी मैं लाइव जाऊंगा, इनफैक्ट मेरे जितने भी लाइव जितने भी अपडेट्स होते हैं यूट्यूब में, मैं डिफरेंट डिफरेंट डिजिटल मार्केटिंग की वीडियोज यहाँ पर अपलोड करता हूँ, तो दैट यू विल गेट देयर. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम Nikhil. Nikhil is saying like post certification, how can we practice, spend our own money or go for a job and experiment with client money? Of course Nikhil, dekho, you if you have a scope jahan par aap apna paisa kharch kar sakte ho, isse better koi option nahi hai, because aap bahut sare experiments khud kar sakte ho, because jahan par aap job karne jaoge, again job is my first priority, agar job karne jaoge to of course aapko wahan par na aapko apna paisa kharch nahi karna padega, but uske liye job lagni chahiye, aur job usi ki lagti hai jisko knowledge acha khasa ho, kyunki interview clear wahi karta hai jiski knowledge achi khasi hai. So I would first prefer to go for a job that you should accept, like you know, choose the job first. बट अगर जॉब नहीं लग रही है तो एटलीस्ट अपना अगर आप पैसा लगा सकते हो, यू कैन स्पेंड योर ओन मनी, सो डू द एक्सपेरिमेंट एज मच एज पॉसिबल, बिकॉज वही मेरा ओनली स्कोप था इन 2009 की बात कर रहा हूँ या 10 की बात कर रहा हूँ, तब मैं खुद के ही एक्सपेंसेस इसमें लगाता था और मैं एक्सपेरिमेंट बहुत सारा करके खुद समझता था ओके ये करने से ये हो जाता, ये करने से ये हो जाता, बिकॉज मेरे पास डेटा बहुत होता था. मैं फेसबुक एड रन करता था, खैर तब तक फेसबुक एड नहीं आया था, मैं पीपीसी एड रन करता था, मैं एसईओ के लिए टूल्स वगैरह परचेज करता था और करके अपने लिए यूज करता था, और That is the reason I used to get a lot of results कि ये करने से ये होता है, ये करने से ये होता है, and then I used to note it down कि okay this is the path I should go for. So yes, both the options are open for you, but I first thing is you can go for a job and try to crack your interview as as good as possible, because उसके लिए आप preparation करो कि interview में questions किस type के आते हैं. एक आध interview आप clear नहीं करोगे, but उसके बाद आप interview clear करना start कर दोगे, या फिर आपको जो भी जहाँ भी first job मिल जाती है वहाँ कर लेना. लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना, वहाँ पर supervisor जो हो वो अच्छा हो, क्योंकि supervisor को ही अगर knowledge नहीं होगा ना तो job करने का फायदा नहीं है, क्योंकि वो आपको कुछ सिखा नहीं पाएगा, आप वहाँ पर कुछ सीख भी नहीं पाओगे. The next is from Rashmi sir. On my website, the code is displayed on each page of the website UA. It is a Google verification code, I guess. How do I remove it? अरे Rashmi, आपने इसे header में paste नहीं किया होगा, I hope. आपको header में ना header में paste करना था. अगर आपने इसे अपने पेज में पेस्ट कर दिया है या फिर हेडर में एडिटर में पेस्ट नहीं किया, तो ये आपको सारे पेज में दिखेगा, तो प्लीज रिमूव इट. क्योंकि ये हेडर में पेस्ट का मतलब होता है कि आपके जो साइट है उसके हेडर में जाना चाहिए, बट हेडर इन द सेंस ये विजिबल नहीं होना चाहिए, तो इसको एडिटर में लगाओ, ना कि इसको टेक्स्ट में लगाओ, इसे एडिटर में लगाओ. सो दैट इज द रीजन ये आपको हर पेज में दिखता है. अगर आपको इसको हेडर में लगाना नहीं आता, उसके लिए मैं आपको एक तरीका बताता हूँ. सो प्लीज एक बार मेरे कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ आओ गाइज. I'm just giving the answer to Rashmi's question. So please ek bar sare yahan par dekh lena. I'm just showing you my computer screen here. Just give me a moment, guys. Allow me a moment. So right now I'm in my computer screen. Let me open a demo website which I have, technological.com. So ye main WordPress ki site open kar raha hu, and I'm showing you ki koi bhi cheez is duniya mein agar aapko WordPress mein header mein lagana hai to kaise lagana hai, uska main aapko ek universal tarika dikha raha hu. So please focus on my computer screen. I hope you people are here and enjoying the session, guys. सेशन को लाइक जरूर करना अगर आपको पसंद आ रहा है, अदरवाइज लाइक मत करना अगर पसंद नहीं आ रहा है. ओके, सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, बिकॉज लाइव मैं ऑफन जाता हूँ, बहुत ऑफन. सो नाउ गाइस, रश्मि के क्वेश्चन पे मैं आंसर दे रहा हूँ कि कैसे किसी कोड को हेडर में पेस्ट करना होता है. स्टेप नंबर वन, गो टू अपीयरेंस. Appearance में आपको जाना है editor section पे. I hope you can see my computer screen. So the moment you will click on editor's option here in the appearance, so a new window will open. Guys, एक चीज का यहाँ पर खास ध्यान रखना, यहाँ पर कोई भी चीज छेड़खानी मत कर देना, because ये coding है, coding आपको बिल्कुल नहीं आता. अगर गलती से कुछ भी गलत हो गया, you won't reverse it back, because आपको पता ही नहीं चलेगा गलती कहाँ हुई है. इनफैक्ट आप मुझसे भी पूछोगे ना तो भी नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि मुझे भी नहीं पता ये कोडिंग क्या है. ओके, बट जितना मुझे पता है मैं सिर्फ उतना करता हूँ. तो उसके लिए आपको एडिटर सेक्शन पे आना है. एडिटर में आपको यहाँ पर थीम हेडर या हेडर एक चीज मिलेगी, हेडर. कैन यू सी दिस हेडर? तो इस हेडर को क्लिक करना है. किसी को थीम हेडर दिखेगा, किसी को हेडर दिखेगा, दोनों सेम चीज है. अब यहाँ पर जैसे कि मेरे पास 17 रो है, ये खाली है बिल्कुल. तो जो लास्ट है यहाँ पर आपको वो अपना कॉपी पेस्ट करना है, आपका जो भी कोड होगा वो यहाँ पर कॉपी पेस्ट करना है. ठीक है रश्मि, कॉपी पेस्ट करने के बाद यू नीड टू क्लिक ऑन अपडेट फाइल, देन आपको वो जो आप UA यूनिवर्सल एनालिटिक्स आइडिया बता रहे थे वो आपको नहीं दिखेगा. आई होप आप इस बार करोगे तो आपको अब आपको समझ आ जाएगा. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, लेट मी जस्ट गेट द नेक्स्ट क्वेश्चन हियर. ओके, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम
ओके ऊपर चले गए। अंकित हैज अ क्वेश्चन, इज गुड टू स्टार्ट योर करियर इन डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी? यस अंकित, मतलब एजेंसी ही है, डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी में जॉब की बात कर रहे हो या फिर आप ये पूछ रहे हो कि डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी ओपन करनी चाहिए नहीं चाहिए? अगर आप सोच रहे हो ओपन करना, अभी मत करना, बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी एक बहुत बड़ी सरदर्दी है। अगर आपको नॉलेज नहीं है, जब तक आप खुद एक्सपर्ट नहीं हो, डोंट इवन ट्राई टू गो फॉर अ डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी, बिकॉज डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी में क्लाइंट को रिजल्ट देना होता है। अगर आप खुद कॉन्फिडेंट नहीं हो, अगर आपको लाइफ का एक्सपीरियंस नहीं है कि रिजल्ट कैसे आता है, प्लीज डोंट डू दैट। बट हाँ, अगर डिजिटल मार्केटिंग में एजेंसी की जॉब, डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी में जॉब की बात कर रहे हो, तो आई एम गिविंग यू अ थम्स अप ऑन इट, यस यू कैन डू इट। So we have the questions of when we can make a website using WordPress, then why do we use HTML or any other coding language? मत करो, किसने कहा? It's not required. अगर आपको नहीं करना है, that is fine. ठीक है? तो इसके लिए आपको क्या करना है? आप WordPress यूज करो, HTML वो लोग यूज करते हैं जिनको WordPress नहीं आता, या फिर HTML वो लोग यूज करते हैं जिनको HTML में ही साइट बनाना है। WordPress सबके लिए जरूरी नहीं है, जैसे कि मैं प्रेफर करता हूँ WordPress, मैं HTML में भी साइट बनाता हूँ, बट मैं WordPress प्रेफर करता हूँ क्योंकि WordPress में मुझे ऑप्शन बहुत सारे मिल जाते हैं। HTML में कभी भी आप फीचर्स ऑन नहीं कर सकते, फीचर ऑन नहीं कर सकते का मतलब क्या है कि आप उसमें फीचर्स जैसे कि मुझे चैट प्लगइन लगाना है, मुझे ये लगाना है, मुझे वो लगाना है, तो प्लगइन्स नहीं मिलेंगे HTML में, इसलिए आई डोंट प्रेफर HTML। Sometimes I prefer HTML, but not all the time. So that is the reason if people know how to use WordPress, HTML is not required. Okay, Surbhi. Now the next question, I can see it here. Unknown Wonder, how much time will it require to be a professional digital marketer? Unknown Wonder का ये question है, तो okay, मैं आपको बता दूँ कि there is no such calculation available in the market or इस world में इस calculation, इस पे calculation हो ही नहीं सकता कि whether you can whether you can like you know how much time it will take to be a digital marketer. जिसको 6 महीने का एक्सपीरियंस है लेकिन वो एक्सपीरियंस अच्छा खासा है, they can drive any kind of results in SEO, they can drive results in SMO, so they can call them as a digital marketer. Digital marketer होता है जिसे जिसे ट्रिक्स पता है, टेक्निक्स पता है, और उससे उसे उसे रिजल्ट ड्राइव करना आता है, तो दैट इज अ डिजिटल मार्केटर। सो यू कैन कॉल एज योर सेल्फ अ डिजिटल मार्केटर, देयर इज नो प्रॉब्लम। द नेक्स्ट क्वेश्चन आई कैन सी दैट हियर इज Nicholas, the question, how should you would we prove our knowledge in the interview certification enough or a good traffic or a blog? देखो निखिल, सबसे पहले certification का कोई भी मतलब नहीं होता until and unless you are proving your knowledge at the time of interview, because जो interview लेगा वो आपसे questions बहुत strong पूछेगा, because they want to see whether you are eligible for this job or not, means कि like you know how good you are at driving the results for their business, for their product, so they will ask you the question which is related to their product. अगर आपने उसे satisfy कर दिया उस time पे कि हाँ मैं इस तरह से आपके product के लिए result ला सकता हूँ, so then definitely they can hire you, but only on the basis of certification, I don't think so. Okay, they will hire you. Don't worry. Don't even think of that. It is possible. No, guys, it is not possible. ठीक है? हाँ, अपना कोई अगर ब्लॉग है जिसमें ट्रैफिक वगैरह आ रहा है, आप उसे प्रूफ कर रहे हो कि मैं अपने ब्लॉग के लिए खुद ला रहा हूँ, तो आपके लिए भी ला सकता हूँ, तो माइट बी दे कैन कन्विंस फ्रॉम दिस थिंग ऑल्सो। सो डिपेंड करता है कि आप क्या उस टाइम पे करने के लिए, मतलब उसे कन्विंस करने के लिए आप क्या क्या कर सकते हो। ठीक है? नाउ द नेक्स्ट इज, भाई सब्सक्राइब कर लो, अभी तक इन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, इट इज इंपॉर्टेंट। Okay, now the next question is, I am an insurance advisor in LIC. Will it be helpful for me to generate leads for selling with the help of digital marketing? क्यों नहीं? बिल्कुल बिल्कुल शेष, आप कर सकते हो, क्योंकि अगर आप बात करो, पॉलिसी बाजार एक कंपनी है जो कि बहुत बड़ी कंपनी है, जो कि ऑनलाइन ही पूरा का पूरा अपना जितने भी डेली के कम से कम पॉलिसी बाजार 200 से ज्यादा पॉलिसी सेल करती है एक डोमेन में, हेल्थ इंश्योरेंस में, या वैसे ही उसके पास लाइफ इंश्योरेंस भी है, वैसे ही उसके पास अदर जनरल इंश्योरेंस भी है, तो एक डोमेन पे वो 200 मतलब मोर देन 1500 इंश्योरेंस सेल्स अ डे पॉलिसी बाजार प्योरली वाया यूजिंग डिजिटल मार्केटिंग। सो ऑफ कोर्स यू कैन डू दैट। आपको सिर्फ मार्केटिंग आना चाहिए, आपको सिर्फ ये आना चाहिए कि हु इज योर टारगेट ऑडियंस, एंड आपके टारगेट ऑडियंस के लिए आप क्या करोगे। आप गूगल एडवर्ड्स के थ्रू करोगे, आप फेसबुक के थ्रू करोगे, आप व्हाट्सएप के थ्रू करोगे, आप कैसे करोगे। सो दिस इज कम्प्लीटली योर विश, यू नीड टू चेक इट।
Okay, so now I'm facing reading on my website. You can okay, now let me just have a question. So I hope so, guys. Just one more question here, but sirf mujhe itna puchna hai. You people can hear me and you people can see me, right? There is no problem in it. I can see that there is no problem in it, and yes, I can check. There are a lot of people are here. Just a moment, guys. Just a moment. I'll be taking time. Just a moment, guys. Just give me 5 minutes, guys. I need to check whether I'm, because few of my students are saying like they cannot hear me, they cannot see me here. You can see. Okay, you can see, right? So guys, like meri awaaz, voice wagera sab kuch clear hai, right? Just give me a moment. Just allow me a moment. Just a moment. I will take just 5 minutes. Don't go anywhere, guys. Don't go anywhere. Okay, chalo, let's back to here. Thank you very much, guys. Thank you very much. Now let me just help you with few of the other things here. Questions or related thoda bahut, and we'll see that. Just a moment. Okay, now I need to check one thing. Kyunki mere live session mein kuch bachche bol rahe hain ki I'm not here, but as I can see I'm here. I need to check it. टेक्निकल चीजें ना कभी कभार सच में बहुत ज्यादा मेस क्रिएट करती है. चलो, नो प्रॉब्लम. नाउ आई एम बैक हियर. चलो, लेट्स स्टार्ट विद दिस थिंग. ओके, नाउ अनदर क्वेश्चन. द क्वेश्चन वाज द लास्ट क्वेश्चन. आई कैन सी आई एम एन इंश्योरेंस एडवाइजर. ओके, ये तो हो गया था. मुकेश द क्वेश्चन, सर व्हाट आई आल्सो वांट टू यूज वीडियोस ऑन माय ब्लॉग. सर आई आल्सो वांट टू use videos on my blog. For this I have created a YouTube channel as well and use embed code from my YouTube on blog. Will it make my load on my blog or not? Of course, bahut acha kiya, jo bhi kiya yahi ek tarika acha hai video upload karne ka. Guys, kabhi bhi directly apni website mein koi bhi video upload mat kar dena, because apne video mein apne website mein video upload karne ka matlab hai apne particular website ka लोड बिल्कुल खत्म कर देना और स्पेस खत्म कर देना, बिकॉज वीडियो बहुत हैवी होती है. सो यूट्यूब एक ऐसा चैनल है, यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके पास ना अनलिमिटेड स्पेस है. सो यूज दैट स्पेस एंड यूज दैट वीडियो इन योर पर्टिकुलर ब्लॉग. दैट इज द राइट वे, यू कैन यूज इट. सो दिस इज द राइट वे विच यू हैव डन. ग्रेट. सम्राट हैज अ क्वेश्चन. इशू आई एम फेसिंग क्रिएटिंग माई ओन वेबसाइट. कैन यू टीम हेल्प मी रिमोटली. Samrat, I'm sorry. Right now we all are very much occupied in our back-to-back sessions. मतलब मैं तो खासकर अपने training session में बहुत ज़्यादा occupied हूँ. हमारे experts हैं who are working for us and यहाँ पर हमारे team as a team में हैं. I can try if they will be getting time. I will ask them to do that help to you. Okay. Now Nikhil has a question. How to secure a good job at startups like Upgrad? अब अन अकेडमी और यू एन अकेडमी रहो और अर्बन क्लैवियर फंडिंग इज गुड. हाउ टू सिक्योर अ गुड जॉब एट स्टार्टअप्स. सिक्योर अ गुड जॉब एट मतलब आपको सिर्फ वहां पर सबसे पहले देखो वहां पर वैकेंसी है या नहीं. अगर वो हायर कर रहे हैं तो डेफिनेटली उनके पास स्कोप है. आप इनके इनके पास जाओ और वहां पर एक
किसी पोस्ट में हो तो उस पोस्ट को अच्छी तरह से आप लाइक निभाओ. यू यू नीड टू वर्क हार्ड फॉर दैट पर्टिकुलर पोस्ट. सो ऐसा नहीं है कि वहां पर सिक्योरिटी नहीं है. इन कंपनीज में सिक्योरिटी बिल्कुल है, बिल्कुल है. तो आप वहां पर जाके इजिली अपने आप को प्रूव करो. दे पीपल विल डेफिनेटली लुक आफ्टर दैट. एंड आपकी जॉब में कोई खतरा नहीं है तो यू कैन यूज इट. बट हाँ, ध्यान रखना कि आपकी जॉब जो है वो रिजल्ट ओरिएंटेड होना चाहिए. जैसे फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर गोइंग फॉर अ सेल्स डिपार्टमेंट तो सेल्स होना चाहिए. इफ यू आर गोइंग फॉर अ डिजिटल मार्केटिंग डिपार्टमेंट तो जो भी वो आपको टास्क दे रहे हैं वो टास्क फुलफिल होना चाहिए. ये सारी चीजों का आपको ध्यान रखना होगा. नाउ विनोद हैज अनदर क्वेश्चन. विनोद कटारिया, इट्स नेसेसरी टू वेरी गुड इंग्लिश फॉर डिजिटल मार्केटिंग? ऑफ कोर्स नॉट विनोद, मुझे खुद ढंग से इंग्लिश नहीं आती बट मैं डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट और ट्रेनर बनकर बैठा हूँ. तो यू कैन टेक माई एग्जाम्पल, मुझे भी कुछ खास इंग्लिश नहीं आती. सो प्लीज आप अपने आप को इसमें बिल्कुल भी मत सोचना. इंग्लिश इज जस्ट अ लैंग्वेज. इंग्लिश एक लैंग्वेज है और उसे डिजिटल मार्केटिंग में कहीं भी यूज नहीं करना. हाँ, इतना इंग्लिश तो हमें आना चाहिए. मतलब इंग्लिश क्या, वो कमांड है एक लैंग्वेज के ऊपर कि मुझे उसको लिखना आता है, मुझे उसको पढ़ना आता है, काफी है. बोलने की जरूरत ही नहीं है. तो नो वेयर यू रिक्वायर्ड इंग्लिश हियर इन दिस एंटायर डिजिटल मार्केटिंग. बट एटलीस्ट द नॉलेज ऑफ दैट लैंग्वेज इज रिक्वायर्ड. बिकॉज अब तो हिंदी भी आप बहुत अच्छा कर सकते हो. हिंदी में ब्लॉगिंग, हिंदी में सब कुछ कर सकते हो. एड्स भी हिंदी में बन सकती है. अब तो फेसबुक पोस्ट भी हिंदी में बन रही है. तो यू कैन यूज इट. बट इंग्लिश का होना जरूरी नहीं है, इंग्लिश की नॉलेज होनी जरूरी है बस. ओके, नाउ गौरव हैज अ क्वेश्चन. गौरव अग्रवाल, कैन वी यूज वीडियो स्क्रिप्ट टू क्रिएट वीडियो? आई हैव अ लाइसेंस्ड वर्जन ऑफ दिस टूल. स्क्रिप्ट एक अच्छा मतलब स्क्रिप्ट एक अच्छा प्लेटफॉर्म है वेयर यू कैन क्रिएट योर डूडल वीडियोस. कैन यू एक्सप्लेन अ बिट अबाउट इट और फॉर सम रेफरेंस मटेरियल? देखो, स्क्रिप्ट एक अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसमें आप एनिमेटेड वीडियोज वगैरह जो भी आप वीडियोज कह रहे हो वो बना सकते हो. मैंने कभी स्क्रिप्ट यूज नहीं किया बट मैंने उसको उसका इंटरफेस देख लिया कि इट इज गुड. बट आई पर्सनली यूज पाउटून. मैं पाउटून यूज करता हूँ अपने लिए क्योंकि मुझे उसमें थोड़ा सा मुझे वो लगता है लाइक यू नो मेरे लिए कम्फर्ट जोन जो है पाउटून है. मैं स्टार्टिंग से यूज कर रहा हूँ. मेरा प्रीमियम वर्जन मेरे पास है तो आई यूज इट. स्क्रिप्ट इज गुड. लाइक आप अपना वीडियो वगैरह क्रिएट करना सीख लो उसमें तो आपके लिए भी वो अच्छा हो जाएगा. नाउ मुकेश इज अनदर क्वेश्चन. सर, इज देयर एनी सर्टिफिकेट फॉर एसईओ? सर्टिफिकेट एसईओ के लिए तो कौन मतलब एज सच कोई सर्टिफिकेट गूगल की तरफ से तो नहीं है एसईओ पे. बट हाँ, आप डिजिटल अनलॉक्ड को पढ़ लो. उसमें मार्केटिंग के लिए आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा डिजिटल अनलॉक्ड. और एकेडमी फॉर एड्स भी गूगल का है. आप वहां से पढ़ सकते हो सर्टिफिकेट. देखो गाइस, वन थिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, एसईओ में सर्टिफिकेट लेके आपको करना क्या है, जॉब के लिए आना है. अगर आप अपने लिए यूज करना चाहते हो, अपने लिए एसईओ सीखना चाहते हो, फिर तो आपको सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है. बट आप सोच रहे हो अगर सर्टिफिकेट इसलिए चाहिए कि आपको जॉब मिलने वाली है, तो आई वुड बेटर से कि फिर फायदा क्या है. क्योंकि एसईओ में ना जॉब का देयर इज नो स्कोप. आई वुड से अ highest like you know kind of a pay scale that you can get in the SEO profile, that will be maximum 25,000 and that too after 5 years. So I won't suggest you to people to go for an SEO job because SEO is just redundant now in these days, because SEO is getting very tough these days and hardly websites are ranking. Like if any new websites you are going to rank in the website in the market, so it is going to be very tough. And if it is getting ranked now, still people are not getting good results out of it. So I would say no, it is useless to go for a job in an SEO profile. I don't prefer. But yes, there is scope for PPC. Please try to focus on PPC if you are job oriented kind of like you know career looking for. So PPC, I'm giving you a thumbs up. Now Monica Gajanan Pawar has a question. Which is the best free site for or software for creating whiteboard animation? Whiteboard animation के लिए right now there are a few websites are running which is known as Doodly. Doodly बहुत you know कम price में, very less price में आपको एक अच्छा animation software whiteboard animation दे रहा है. If you want to see my computer screen, I can show you here just a moment. So now you can see my computer screen and I would like to show you Doodly whiteboard animation के लिए. I would prefer that you can use it. I hope you people can see my computer screen right here. Doodly, here it is. ठीक है, guys, बहुत कम price में ये अभी दे रहा है. This is the thing which you are looking for. I bet on it कि आप यही ढूंढ रहे हो कि whiteboard animation यही है. तो मेरे लिए तो यही है कि आप ये use करो Doodly. इसका $79 का कुछ है price. ये तो मतलब direct अगर Doodly में जाओगे तो price ज़्यादा है. Try to you know find the way. कैसे मैं बता रहा हूँ, लेट्स डू वन थिंग. आप एक काम करो, आप फेसबुक में जाओ. फेसबुक में ना Doodly की एड चल रही है जिसमें वो बहुत अच्छा खासा डिस्काउंट दे रहे हैं आपको. $79 के अंदर लाइफ टाइम का ये वर्जन दे रहे हैं आपको वेयर यू कैन यूज दैट. तो आपको फेसबुक में क्या करना है, मैं फेसबुक का तरीका भी बता देता हूँ. गो टू facebook.com एंड facebook.com में यहाँ पर आप जाके Doodly लिखो, DOODLY Doodly, एंटर करो. And then in the moment you will do the enter here, you will find here a Doodly ka page aa gaya. So Doodly page mein jao and yahan par na aapko ek option dikhega. The option is, just let me upload it. Ye dekho, inhone ye khud ki video yahan par Doodly mein banayi hai apni.
So now here you can go and click on see more. See more पे job, info ads पे job. The process मैं क्या बता रहा हूँ आपको कि Doodly की ad चल रही होगी, ये रहा final chance Doodly, ठीक है. तो इस ad पे इसको आपको क्लिक कर लो, इस ad पे कहीं किसी ad पे भी आप क्लिक करो तो you will find a better price here. So now let's click here and you will see कि पहले जो price था उससे बहुत कम में आपको यहाँ पे मिलेगा. Let's come down and कहाँ गया इसका pricing. ये सारे Doodly videos हैं, ठीक है, आप इसे use कर सकते हो. I don't know ये है या नहीं है. Get Doodly, ये बार देख लेते हैं जल्दी से. My system is slow or Doodly की website का server जो है वो slow चल रहा है, ये बार check करना पड़ेगा. See guys, 4773 जो कि ऊपर दिखा रहा था, near about 25-30,000 रुपीस का जो प्राइस दिखा रहा था वो आपको इसे 4773 में दिखा रहा है, मतलब 5,000 से भी कम में आपको ये पर्टिकुलर ये मिल रहा है, लाइक यू नो डूडल वीडियो बनाने का ऑप्शन. सो गाइस इसको यूज करना, ठीक है. आई होप योर क्वेश्चन हैज बीन आंसर्ड. आई होप गाइस आंसर मैं आपको दे पा रहा हूँ. एंड अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है ना प्लीज लाइक करके थोड़ा सा मोटिवेट करो यार. ओके, सब्सक्राइब कर लिया आप लोगों ने, जितने लोग लाइव हैं अभी सब्सक्राइब कर लो, जिन्होंने अभी तक लाइव सब्सक्राइब नहीं किया, बिकॉज आई ऑलवेज गो लाइव दिस वे और आपके क्वेश्चंस के आंसर करता हूँ डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, तो आपको लाइफ टाइम ऐसा सपोर्ट मिलता रहेगा गाइस, बाकी आपकी मर्जी है. ओके, दैट्स ऑल. नाउ द नेक्स्ट इज लेट मी सी वेयर इज द क्वेश्चन. लास्ट क्वेश्चन मैंने कहाँ से लिया था. डिफरेंस बिटवीन ब्लॉग, डिफरेंस बिटवीन ब्लॉग और गूगल ब्लॉग. नो डिफरेंस, ऐसा कुछ भी डिफरेंस नहीं है. गूगल ब्लॉग क्या होता है, गूगल ब्लॉग मतलब होता है आप ब्लॉगर की बात कर रहे हो शायद, अगर आप ब्लॉगर की बात कर रहे हो तो ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है, क्योंकि ब्लॉगर में आपको अपना डोमेन नेम नहीं मिलता और ब्लॉग में आपका खुद का डोमेन होता है, मतलब खुद का डोमेन मतलब खुद की वेबसाइट आप रन कर रहे हो, आपकी अपनी आइडेंटिटी है. बट ब्लॉगर में अगर यूज कर रहे हो तो आपकी कोई आइडेंटिटी नहीं है, बट हाँ लोग आपके ब्लॉग या आपके कॉन्टेंट को देख रहे हैं वहां से. Next question, Govind has a question. Sir, I am farmer. Can we sell organic farming products? क्या मैं डिजिटल मार्केटिंग का यूज करके कस्टमर कवर कर सकता हूँ, प्लीज गाइड मी. ठीक है गोविंद, अगर आप सोच रहे हो कि आपको ऑर्गेनिक फार्मिंग प्रोडक्ट सेल करना है ना, तो इसके लिए तो बहुत अच्छा खासा स्कोप है मार्केट में, क्योंकि ऑर्गेनिक प्रोडक्ट की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट है. अगर आप उस प्रोडक्ट को किस तरह से उसका वो करोगे, लाइक यू नो व्हाट इज दैट नोन एज, उसका क्या कहते हैं, मैं उस वर्ड को भूल रहा हूँ, ड्रॉप शिपिंग मतलब उसका प्रोक्योरमेंट जो होता है, कि अगर आपके पास ऑर्डर आता है सबसे पहले तो आप एक ई कॉमर्स साइट बना लो जिसमें पीपल कैन बाय योर ऑर्गेनिक प्रोडक्ट डायरेक्टली फ्रॉम यू, जिस बीच में कोई भी मीडिएटर ना हो. ठीक है, तो अगर आपके पास ऐसा कोई ऑप्शन है, फर्स्ट गो फॉर ई कॉमर्स साइट बनाओ और उसकी मार्केटिंग करना स्टार्ट करो, देन यू विल स्टार्ट गेटिंग ऑर्डर्स. बट उस ऑर्डर्स का प्रोक्योरमेंट कैसे करोगे आप, शिपिंग कैसे करोगे, और अगर ऑर्गेनिक फार्मिंग प्रोडक्ट है, अगर वो फूड है, तो शिपिंग में कम से कम 2-3 दिन लगते हैं तो वो खराब ना हो जाए, तो प्रोक्योरमेंट करना थोड़ा सा मुश्किल चैलेंज हो सकता है. बट अगर आप उसे कर सकते हो, देन आई वुड से इट्स अ बेटर ऑप्शन फॉर यू, गो फॉर इट. कैन यू सजेस्ट अ बेस्ट मोबाइल फ्रेंडली थीम प्लगइन. रॉकीज इज सेइंग लाइक यू नो कोई बेस्ट मोबाइल फ्रेंडली थीम प्लगइन. देखो रॉकीज, सबसे पहले बात यह है कि यहाँ पर थीम या प्लगइन आप पूछ रहे हो, समझ नहीं आ रहा, क्योंकि दोनों अलग अलग चीज है. अगर बात कर रहे हो कि आपको अपने साइट को रिस्पॉन्सिव बनाना है ताकि वो मोबाइल में भी ओपन हो, वो डेस्कटॉप में भी ओपन हो, इनफैक्ट वो स्मार्ट वॉचेस में भी आजकल लोग वेबसाइट ओपन करते हैं उसमें भी रिस्पॉन्सिव होता है, मतलब स्मार्ट वॉच के अकॉर्डिंग भी वेबसाइट की पूरी वेबसाइट जो है अपने आप को रिस्पॉन्सिव बना लेती है. तो वर्डप्रेस तो ऑलरेडी रिस्पॉन्सिव टेक्नोलॉजी है, 99.9% जो उसके थीम्स है वो सारे रिस्पॉन्सिव हैं, तो आप कोई भी थीम चूज कर लो, दैट ऑल आर रिस्पॉन्सिव और सारे मोबाइल फ्रेंडली है. बट हाँ, मोबाइल फ्रेंडली जैसे में सिर्फ और सिर्फ रिस्पॉन्सिवनेस मैटर नहीं करता, उसका साइट लोड स्पीड भी ध्यान रखना, क्योंकि रीजन ये है आज के डेट में अगर आप SEO करना चाहते हो तो गूगल ऑलवेज वेरी स्ट्रिक्ट और काइंड ऑफ यू नो प्रायोरिटी देता है कि आपकी साइट का जो लोड स्पीड है ना वो बहुत जल्दी होना चाहिए, लोड जल्दी होना चाहिए. सो हर थीम क्या करती है कि अपना अपना स्क्रिप्ट यूज करती है, और जिस स्क्रिप्ट की वजह से ना कभी कभार साइट जो होती है वो बहुत धीरे लोड होती है, तो इसका ध्यान रखना कि आपके थीम में कहीं ऐसे बेकार स्क्रिप्ट तो नहीं है जो आपकी साइट की लोडिंग स्पीड बढ़ा रही है. हमें लोडिंग स्पीड घटानी है, मतलब वी हैव टू ड्रॉप इट डाउन, वी हैव टू डिक्रीज द लोडिंग स्पीड. Nikhil has a question. I mean, how to prepare myself for a job at good startup? Prepare, Nikhil. उसके लिए मैंने आपको बताया कि कुछ
किस प्रोफाइल के जा रहे हो डिपेंड करता है। अगर किसी प्रोफाइल के लिए जा रहे हो तो उस पर गूगल सर्च कर लो। फॉर एग्जाम्पल एसईओ में जा रहे हो तो एसईओ के लिए आप कोई वेबसाइट देखो जो एसईओ में आपको अच्छा सा आर्टिकल देगा, उस आर्टिकल्स को पढ़ो, याद करो, और याद करने के बाद आपको वहाँ पर जो भी क्वेश्चन पूछे हैं आप उसका आंसर दो। बस डिपेंड करता है किस प्रोफाइल के लिए जा रहे हो, उसका खाली रिविजन करके जाओ। गूगल में आपको सब चीज़ के आर्टिकल और यूट्यूब वीडियोज मिल जाएंगे। 2-3 दिन लगातार आपको मेहनत करनी पड़ेगी उसको याद करने के लिए। मोमित हैज अ क्वेश्चन, I am new to digital marketing and enrolled for the course. How can I get benefited with the course? अरे आप मोमिता, आपको तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है अगर आप कोर्स के लिए इंक्लाइंड हुए हो ना, तो आई वुड से कि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि आप इसमें फेसबुक मार्केटिंग सीखोगे, गूगल मार्केटिंग सीखोगे, देन ई मेल मार्केटिंग यू हैव टू लर्न, यू विल लर्न लाइक एफिलिएट मार्केटिंग, मोबाइल मार्केटिंग, देर आर लॉट ऑफ थिंग्स, लीड जनरेशन। सो डेफिनेटली एक बार ये मार्केटिंग आपको आ जाए कि हाउ यू कैन सिट एट योर होम, हाउ यू कैन सिट एट योर ऑफिस एंड यूजिंग जस्ट लैपटॉप यू कैन सेल एनीथिंग इन दिस वर्ल्ड, सो इससे बेटर और क्या हो सकता है। अगर मुझे गाइस मार्केटिंग के लिए ना MBAs, IIM या MIT University या शारदा University जितने भी private universities हैं, वो 10-10 लाख रुपए चार्ज करते हैं जस्ट फॉर द मार्केटिंग। और आपको डिजिटल मार्केटिंग अगर आ गया ना प्राइवेट बेटर, कि आप उनसे ज्यादा कुछ सेल, उससे ज्यादा सेल कर दोगे आप। हाँ, वो तो बड़े लेवल पे सेल करते हैं, मतलब वो पूरी मार्केटिंग की स्ट्रेटेजी बनाते हैं, बट आफ्टर ऑल सेल कौन करता है, जो डिजिटल मार्केटर होता है उसको टेक्निक्स पता होता है कि मैं कैसे ऑडियंस को टारगेट करूंगा और कैसे मेरे कन्वर्जन आएंगे। ठीक है, तो आप बहुत कुछ मोमिता सीखने वाले हो। अब्दुल हैज अ क्वेश्चन, नीड सजेशंस इन कंटेंट ओरिएंटेड सब्जेक्ट फॉर ब्लॉगिंग। हाँ, सजेशंस क्या चाहिए, मतलब कंटेंट ओरिएंटेड सब्जेक्ट, सब्जेक्ट बनाना कैसे, आप सब्जेक्ट सीखना चाहते हो कि आप किस सब्जेक्ट पर ब्लॉगिंग करोगे, तो कोशिश करो आपका जिसमें इंटरेस्ट हो ना, जिस लाइन से आप जुड़े हुए हो या इनफैक्ट जिस पर्टिकुलर इंडस्ट्री से आप बिलोंग करते हो, आई वुड से कि आपको उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में ब्लॉग करना चाहिए, बिकॉज दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट, बिकॉज यू नो इफ आई एम शोइंग माई इंटरेस्ट इन डिजिटल मार्केटिंग, दैट इज द रीजन आई एम अ डिजिटल मार्केटिंग ब्लॉगर, बट वट इफ आई वुड स्टार्ट यू नो ब्लॉगिंग इन क्रिकेट विच वेर आई डोंट हैव एनी सिंगल नॉलेज, सो आई शुड नॉट गो फॉर इट, बिकॉज where I'm not good at, like I don't have any knowledge, I should not start that kind of blog. Don't follow the blogs, the people who are just doing for the sake of money. No, just try to go with your interest and your own industry. For example, digital marketing is my industry, that is the reason I chosen digital marketing as a topic for my blog. So that the same thing you can do it for yourself. Okay. Hi Yash, hi Abdul. Now I can see that people are saying hi, hello. Okay, Mukesh has another question. Okay, Mukesh has a question. So can I start my career as a SEO executive and after 2-3 months I will switch for PPC? Why not? Of course. SEO में अगर आप गाइस देखो, अगर आपको SEO की जॉब आप चाहते हो ना, तो व्हाट इज द मेन चैलेंज इन SEO जॉब इज दैट पीपल विल हायर करते हैं, आप लोगों को SEO के लिए हायर करते हैं, बट SEO में आपको क्या करना होता है, आपको ना वहाँ बिठा देंगे बैकलिंक्स बनाने के लिए। छोटी कंपनी तो ऐसा ही करेगी कि बैकलिंक्स बनाने के लिए आपको बिठा देगी कि जगह जगह कमेंट करो, नई नई साइट्स ओपन करो, वहां पर कमेंट्स करना स्टार्ट कर दो, कमेंट पे लिंक डालना स्टार्ट कर दो। तो मेजरली तो यही होता है आज के डेट में कि बैकलिंक्स बना देते हैं, आपको SEO एग्जीक्यूटिव के नाम पे हायर करते हैं और ना वहां पर एक मजदूरी में लगा देते हैं कि बैकलिंक्स बनाना स्टार्ट करो। आप अगर सब मुझे सुन रहे हो तो डेफिनेटली यही होने वाला है आप लोगों के साथ कि आप लोगों को ना बैकलिंक्स बनाना पड़ सकता है अगर आप SEO के प्रोफाइल में जाओगे, बट अगर आप खुश हो कि हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, सीखने को मिल रहा है, देन इट इज अ गुड थिंग फॉर यू। उसके बाद आप अपने को अपग्रेड करो, आप उसी इंडस्ट्री उसी कंपनी में रहकर उस कंपनी के जो PPC टीम है उनसे अपनी दोस्ती बढ़ाओ, उनको बोलो मुझे कुछ सिखाए तो वो आपको सिखाना स्टार्ट करेंगे। इस तरह से आपकी ग्रोथ होना, फिर ग्रो करना स्टार्ट करो अपने आप को और उसी कंपनी में SEO से फिर PPC टीम में आके अपना ग्रोथ ले लो, दैट यू कैन डू। Rocky has a question, can I purchase my running domain from Blogger after 1 year? Yes, you can do that, Rocky, you can easily do that, क्योंकि वहाँ पर एक option होगा जिससे आप ये चीज कर सकते हो। Now, Mohit has a question, so what kind of matter can be made on the website for better learning of digital marketing? What kind of matter can be made on the website for better learning of digital marketing where every field will be covered and applied in better way? Mohit, थोड़ा सा ना question मेरे out of scope चला गया कि आप क्या कहना चाह रहे हो, प्लीज डू राइट योर क्वेश्चन वंस अगेन सो दैट आई कैन आंसर योर क्वेश्चन। सो गाइज अभी तक के सेशन में मैंने आई ट्राइड माय लेवल बेस्ट टू गिव द आंसर टू ऑल ऑफ योर क्वेश्चन, बट कुछ क्वेश्चन जरूर छूटे होंगे, आई बेट ऑन इट, क्योंकि रीजन ये होता है कि सारे क्वेश्चन मुझे यहाँ पर दिखते नहीं है आप लोगों के, कुछ क्वेश्चन स्पैम में चले जाते हैं बिकॉज ऑफ आप उसमें कुछ ना कुछ ऐसे वर्ड्स लिखते हो, फ्री वर्ड लिखते हो, यू कैन कॉन्टैक्ट अस, यू कैन ज्वाइन अस या कुछ अपना कर देते हो, तो वो हट जाता है यहाँ से। फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपके यहाँ से क्वेश्चन लेने के लिए, आई शुड स्टार्ट माय करियर, ओके लेट मी जस्ट चेक। हेलो सर, एक वीडियो SSL के ऊपर बनाओ प्लीज। SSL के ऊपर वीडियोस सुरेंद्र मैंने ऑलरेडी बना ली है,
आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने कर रखा है तो आपको जरूर दिखा होगा। यही सब्सक्राइब करने के बाद अगर आप चाहते हो कि मेरी सारी वीडियोस आपके पास नोटिफिकेशन से आए, तो आपको ना सब्सक्राइब के बगल में या नेक्स्ट टू द सब्सक्राइब बटन यू विल फाइंड अ बेल आइकन, आपको पता ही होगा, उसे क्लिक कर लेना तो आपको एज अ नोटिफिकेशन आएगा। एंड माई ईच एंड एवरी वीडियोज आर सो वैल्यूएबल, क्योंकि मैं उसमें किसी तरह का ना आपको स्पैम नहीं करता कि $100 डेली अर्न करने के लिए ये करो या फिर पैसे कमाने हैं तो ये करो, क्योंकि YouTube में आज के डेट में ये स्पैम बहुत हो रहा है कि जहां वो लिखते हैं ना कि मैं $100 अर्न करता हूँ डेली, आप भी कर सकते हो, तो वो क्लिक बेट प्रोसेस है। मतलब वो सिर्फ ऑडियंस से अपना वीडियो प्ले कराने तक के लिए आपको वो ऐसे ऐसे स्पैम कंटेंट देते हैं, बट आई ट्राई टू गिव यू द वैल्यूएबल कंटेंट। मतलब मैं सिर्फ अपने कॉन्फिडेंस से कह रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं ठीक हूँ, बाकी लोग भी ठीक हो सकते हैं, बट हिट दैट बेल आइकन सो दैट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मेरे जितने भी नए वीडियोज हैं वो सब मिलते रहें, ठीक है। हाउ मच सैलरी ऑफर्ड कंपनी एज अ फ्रेशर इन डिजिटल मार्केटिंग, डिपेंड करता है विनोद कि आप किस प्रोफाइल के लिए जा रहे हो। अगर आप SEO प्रोफाइल के लिए जा रहे हो तो आपको स्टार्टिंग पैकेज सैलरी 8,000 से लेके 12,000 तक मिलेगी। बट अगर आप बात कर रहे हो कि आप PPC के लिए प्रोफाइल के लिए जा रहे हो, तो PPC प्रोफाइल में सबसे पहले तो आपको कोई फ्रेशर लेगा नहीं, बट जहां की PPC प्रोफाइल के लिए अगर आप 1 साल का भी एक्सपीरियंस लेके जा रहे हो, तो आई वुड से कम आपको 20,000 to 25,000 rupees इसलिए सैलरी मिल सकती है। बट डिपेंड करता है किस सिटी की बात कर रहे हो। अगर दिल्ली NCR, मुंबई, बेंगलोर, हैदराबाद की बात कर रहे हो तो आपको मिल जाएगा। पुणे वगैरह में 25,000 की सैलरी PPC में 1 साल, मतलब 1 year ऑफ एक्सपीरियंस के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। Let me see another question, sir, please. Okay, now Dhanraj has a question. Support me, bro. Sure, Dhanraj, kya question hai? I'll definitely support you. Tell me. Now, Himanshu has a question. How API be used in remarketing? API remarketing se kya matlab hai, Himanshu? Main thoda samjha nahi aapke question ko. API, aap kaisi baat, matlab kya keh rahe ho? API is a... वहां पर टैगिंग की जरूरत है। एक गूगल आपको टैग देगा या फेसबुक आपको पिक्सल देगा, उसको आपको वेबसाइट में हेडर में लगाना है, दैट्स इट। इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। इज इट ओपन कार्ड गुड CMS फॉर ई-कॉमर्स वेबसाइट? ठीक है, ओपन कार्ड में आपको बहुत ज्यादा प्लगइन या बहुत ज्यादा ऑप्शंस नहीं मिलने वाले, बट ओपन कार्ड पहले लोग यूज करते थे, लेकिन धीरे धीरे उसको बंद कर दिया लोगों ने, धीरे धीरे बंद कर दिया। डूडली इज द बेटर, गौरव डूडली और वीडियो स्क्रिप्ट में अगर मैं बात करूं तो डूडली इज बेटर। ओके, बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। आफ्टर कोर्स ऑफ इंप्रूवमेंट, शशिकांत, आफ्टर कोर्सेज हाउ कैन इंप्रूव डिजिटल मार्केटिंग? प्रैक्टिस, ओनली गुरु मंत्र इज प्रैक्टिस हियर। सर हाउ आई पोस्ट वीडियो विदाउट ब्लॉक वीडियो? हाई सर, आई एम न्यू टू डिजिटल मार्केटिंग, हाउ टू पोस्ट वीडियो विदाउट ब्लॉक वीडियो? विदाउट ब्लॉक वीडियो मतलब आपकी वीडियो को ब्लॉक क्यों करेगा? अच्छा, आई थिंक प्रसन्ना हैज अ क्वेश्चन कि उनकी वीडियो इसलिए ब्लॉक हो जाती है क्योंकि आप पता है प्रसन्ना क्या करते हो, आप किसी और का वीडियो दोबारा अपने चैनल पर अपलोड करते हो, इसलिए आपका जो वीडियो है वो स्ट्राइक आ जाता है और आपका चैनल जो है सस्पेंड हो जाता है। आई होप मैं सही समझ रहा हूँ आपको, बाकी आपका क्वेश्चन जो अनक्लियर है इसलिए मुझे पता नहीं चल रहा कि आप क्या पूछना चाह रहे हो। ओके, नाउ द अनदर क्वेश्चन इज अफजल हैज अ क्वेश्चन, सो प्लीज मेक अ क्लास स्पेशली फॉर क्रिएटिंग ई कॉमर्स वेबसाइट एंड प्रमोटिंग इट थ्रू ऑल डिजिटल मार्केटिंग चैनल्स। यस अफजल, जो मेरे प्रीमियम कोर्स आ रहा है, प्रीमियम कोर्स पहले फ्री कोर्स में ई कॉमर्स एज अ मॉड्यूल नहीं था, बट अब प्रीमियम कोर्स में ई कॉमर्स के 3 मॉड्यूल हैं, तो आई वुड फोकस ऑन दैट पर्टिकुलर थिंग। प्रीमियम कोर्स भी बहुत ज्यादा कुछ हैवी चार्जेस वाला प्रीमियम, हैवी फीस वाला प्रीमियम कोर्स नहीं है, जस्ट 3000 प्लस टैक्सेस है। 3000 प्लस टैक्सेस में आपको 2 months का वो मिलेगा, 2 months की ट्रेनिंग मिलेगी जिसमें आपका ई कॉमर्स इंक्लूड है उसके अंदर। Unknown wonder, I own a domain name and I want creating my site, own site, what will be your suggestion for it? अरे unknown wonder, आपका जो भी यूजर नेम तो आपका unknown wonder है, ऐसा कोई सजेशन मैं अभी कैसे दूं, क्योंकि आपकी साइट किस चीज पे है क्या नहीं है, आप क्या करने वाले हो, ये सारी चीजें मैटर करेगी, उसके बाद ही मैं कोई सजेशन दे पाऊंगा, ठीक है। तुषार एज अ क्वेश्चन, प्लीज रिप्लाई। तुषार, आपका क्वेश्चन नहीं देखा, आई एम सॉरी, रियली सॉरी तुषार, आपका कौन सा क्वेश्चन था एक बार आप दोबारा बताओ मुझे। ओके, हाउ आई मेक कॉन्टेंट? कॉन्टेंट बनाने के लिए धनराज आपको या तो किसी कॉन्टेंट राइटर को हायर करना पड़ेगा या फिर आपको खुद ही मार्केट में रिसर्च करना है और कॉन्टेंट बनाना है। अगर आपको कॉन्टेंट
राइटिंग आती है तो आपके लिए बेटर है. अदरवाइज व्हाट यू कैन डू, आप कंटेंट स्पिन कर सकते हो. स्पिन करने के लिए मैंने लास्ट एक वीडियो बनाई है, आप प्लीज मेरे सबसे लेटेस्ट वीडियो जो कल या परसों रिलीज हुई है आप उसे देखो. उसमें मैंने आपको हेल्प किया है, मतलब बेसिकली आप जैसे कॉन्टेंट क्रिएटर के लिए हेल्प हुआ है कि आप कैसे कोई भी कॉन्टेंट जो ऑलरेडी पब्लिश है उसको स्पिन करके यूनिक बना के अपनी वेबसाइट में आप यूज कर सकते हो. तो मेरे लास्ट वीडियो को एक बार देखना जो कि इस चैनल में ही पब्लिश हुआ है. Now, Sushil has a question. I am into automobile industry. How to promote with effective way? Automobile industry के लिए तो आपको lead generation करना सीखना पड़ेगा Sushil. अगर आपने course में, I don't know whether you are my student or not, अगर आपने course में lead generation वाला module किया है या नहीं किया, because automobile industry में एक ही तरीका हो सकता है अपने प्रोडक्ट को सेल करने का या कन्वर्जन लाने का, दैट इज योर लीड जनरेशन की स्टार्ट रनिंग एड्स ऑन फेसबुक गूगल जहां भी आप चाहते हो और उससे आप लीड जनरेट करो. ज्यादा से ज्यादा लीड जनरेट होगी फिर आप उसे सेल्स कॉल करो, देन आपको कुछ फायदा होगा उसमें और बिल्कुल होगा अगर आपको राइट टारगेटिंग आती है, ऑडियंस टारगेटिंग. Now next question, is it good to start a blog? Okay, एक ही question गुम कर रहे, as newcomer good to start blog on blogger WordPress? WordPress सचिन, वर्डप्रेस इस मतलब मैं वर्डप्रेस को हमेशा मैं मानता हूँ. अदरवाइज ब्लॉगर भी कोई खराब नहीं है, नो ऑफ कोर्स नॉट, गूगल का प्लेटफॉर्म है तो ब्लॉगर भी कुछ है नहीं, बट वर्डप्रेस में जो प्लगइन्स और थीम्स और विजेट्स वगैरह अवेलेबल है दैट इज समथिंग व्हिच आई वांट. ठीक है, खुद गूगल वर्डप्रेस के साथ मिलके अब एक नया न्यूज पैक लाने वाला है जिसमें न्यूज एजेंसी जो है अपना न्यूज पब्लिश करेंगी. तो गूगल खुद वर्डप्रेस पे टाइप कर रहा है फॉर अ न्यूज पैक फॉर द अपकमिंग, मतलब वो आपको 2019 के एंड तक दिख जाएगा, वो स्टार्टअप शुरू होने वाला है. तो शायद ऐसा क्वेश्चन, अगर SEO में जॉब ढूंढना है तो SEO इंटर्न में जाना है या SEO फ्रेशर इंटर्न में जाना है? पहले आप इंटर्नशिप करो उसके बाद ही आपको कोई हायर करेगा, बिकॉज आपको तो बिल्कुल भी नॉलेज नहीं होगी SEO की. सिर्फ पढ़ना और उसे रियल टाइम में करने में जमीन आसमान का, इट्स अ ह्यूज पोल्स अपार्ट. सो फर्स्ट लर्न ऑल्सो व्हाट यू हैव रीड, राइट? तुषार, आई वुड से फर्स्ट आप इंटर्नशिप में जाओ. अगर आपको जॉब मिल जाती है दैट इज बेटर, बट जॉब में अगर आप रिजल्ट नहीं दे पाओगे तो शायद आपको बॉस बहुत उल्टा से सुनाएगा, मतलब इंटर्नशिप में तो कुछ नहीं सुनाएगा क्योंकि आप इंटर्नशिप नहीं जा रहे हो. Now, Shahadab has a question, that is, sir, आप कोर्स में फ्रीलांसर से प्रोजेक्ट कैसे लेते हैं वो भी सिखाओगे? Yes, Shahadab, वो भी मैं हेल्प करता हूँ कि उसमें कैसे इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स आप ग्रैब करते हो, that, yes, we do help in that also. Afzal has a question, please suggest a sub content writer who are a little cheaper and better as we are just starting our career. तो Afzal, एक काम करो, अगर आपको बहुत सस्ता फ्रीलांसर प्रोजेक्ट वो कॉन्टेंट राइटर चाहिए तो फ्रीलांसर कॉन्टेंट राइटर मिनिमम तो मैं कह रहा हूँ 50 पैसे पर वर्ड तो लेगा ही ना. लाइक अगर आप 1000 वर्ड्स का भी कंटेंट लिखवाओगे तो 500 रुपीज चार्ज करेगा, इससे कम तो आप क्या ही एक्सपेक्ट करोगे. हाँ, 300 रुपीज में भी 1000 वर्ड लिखने वाले एक्चुअली में कंटेंट राइटर हैं, बट आपको ढूंढना पड़ेगा. अगर आपको ऐसा कोई चाहिए तो आई डू हैव अ लॉट ऑफ स्टूडेंट हु आर अ कंटेंट राइटर, मैं उनके ईमेल आईडी या नंबर्स वगैरह आपसे शेयर कर दूंगा, बट उसके लिए आप मुझे ईमेल करो roy@roydigital.in पे. Now another question, my site is of digital news blog, please suggest some points for it and sorry for last incomplete question. No problem, unknown wonder. So digital news के लिए आपको daily news publish करना है, ज़्यादा से ज़्यादा content. एक digital news, आपके जो news है वो news में जो content होना चाहिए वो unique होना चाहिए. For example, अगर आज कोई नया Chromecast launch हुआ है, कोई नया gadget launch हुआ है, उस पर और एक्स्ट्रा क्या लिख सकते हो वो लिखो, अच्छा खासा उसे ऑप्टिमाइज करो, उसका ऑन पेज अच्छा करो, उसके बैकलिंक्स क्रिएट करो, तो ये बेटर ऑप्शन है. और उसका सोशल सिग्नल क्रिएट करना स्टार्ट करो. अगर आपने SEO क्लास ली है, आई डोंट नो वेदर यू माय स्टूडेंट और नॉट, अगेन SEO क्लास में सोशल सिग्नल, साइटेशन, बैकलिंक्स ये क्रिएट करना सिखाया गया था. HTML टैगिंग करो अपने पर्टिकुलर ब्लॉग की और फिर सोशल मीडिया उसका कंटेंट ऑप्टिमाइज करो, उसके H1 टैगिंग, H2 टैगिंग को क्लियर करो, ऑल टेक्स्ट अच्छी तरह से बनाओ. सो दिस विल बी द प्रीमियम थिंग्स, क्योंकि न्यूज ब्लॉग जो होती है वो सर्च इंजन पर रैंक करे तो ही उसका फायदा है. अगर वो सर्च में रैंक नहीं करी तो यूजलेस, क्योंकि वो फिर कैसे कोई पढ़ेगा, क्योंकि सोशल मीडिया पे कोई न्यूज पढ़ना पसंद नहीं करता, लोग गूगल पर सर्च करके ही उसे पढ़ना पसंद करते हैं. इज इट गुड टू स्टार्ट न्यूज ब्लॉग? हाँ सचिन, बिल्कुल आप न्यूज ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो, बट उसके लिए आपका कंटेंट जो होना चाहिए, जो आपका न्यूज है ना, वो बहुत ज्यादा फ्रेश होना चाहिए और फ्रीक्वेंट होना चाहिए. ऐसा नहीं कि आपने आज एक न्यूज दिया, एक महीने बाद एक न्यूज दे रहे हो, दूसरा न्यूज दे रहे हो, तीसरा न्यूज आप उससे भी बात दे रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए. सो यू नीड टू बी कंसिस्टेंट इनफ. मोहित हैज अनदर क्वेश्चन. सो गाइस, बहुत सारे क्वेश्चन अभी आ रहे हैं, मैं मुझे सिर्फ 2 मिनट्स दो, लेट मी हैव अ ग्लास ऑफ वाटर. थैंक यू गाइस, जस्ट जस्ट गिव मी अ मोमेंट. ओके,
Okay, thank you very much, guys. Now let me have few more questions. Guys, ध्यान रखना आप जो चैट कर रहे हो ना वो सारे चैट्स मुझे नहीं दिखते हैं, ठीक है? सो डोंट फील ऑफेंडेड कि मैं आपके आपके आंसर्स क्यों नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि चैट्स का फ्लो ज्यादा होते होने के कारण ना कुछ चैट्स ऊपर नीचे हो जाते हैं, तो मैं कुछ ना कुछ मिस कर देता हूँ. उसके लिए आई एम रियली वेरी सॉरी बोल रहा हूँ कि इट मे पॉसिबल ऐसा हो सकता है. नाउ गोपाल इज अ क्वेश्चन दैट हाउ टू मैनेज टू बिजनेस लोकेशन ऑन माई फेसबुक बिजनेस पेज. गोपाल, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको दो फेसबुक पेज बनाने हैं विद अ डिफरेंट नेम. फॉर एग्जाम्पल, एक फेसबुक पेज, एक आप एक देखो एक क्या होता है, अगर आपके पास मल्टीपल बिजनेस लोकेशन है और आप मल्टीपल बिजनेस लोकेशन को ही रन करना चाहते हो एज अ बिजनेस, कि ये मेरी एक फ्रेंचाइजी है, ये दूसरी फ्रेंचाइजी है, या फिर हमारा एक ब्रांच ये है दूसरा ब्रांच ये है, तो उसके लिए ना दो फेसबुक पेज बनते हैं. जैसे फॉर एग्जाम्पल रॉय डिजिटल प्रीतिहार, क्योंकि मेरा प्रीतिहार में सेंटर है, रॉय डिजिटल करकटुमा, मेरा करकटुमा में एक सेंटर है, रॉय डिजिटल गुड़गांव, गुड़गांव में एक सेंटर है. तो इस तरह से मुझे मल्टीपल लोकेशन के मल्टीपल पेजेस बनाने हैं और उन पेजेस पे उनके उनके इंडिविजुअल एड्रेसेस जाएंगे. बट वो तीनों पेज कहां जॉइंट होंगे, मेरे ब्रांड पेज पे. ब्रांड इज रॉयल डिजिटल, तो ब्रांड एक रॉयल डिजिटल का अलग पेज होगा एंड ये सारे उस पेज के ब्रांड पेज के सब्सिडरीज होंगे. और ऐसा करना अगेन सेटिंग का खेल है, मैं सेटिंग सबको अभी दिखा तो नहीं पाऊंगा, बट इट इज पॉसिबल. ठीक है, आप कभी इन फ्यूचर में इस पे कभी वीडियो बनाऊंगा तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको वो वीडियो ऑटोमेटिकली मिल जाए एंड यू कैन सी दैट. मैं कोशिश करूंगा जल्दी बनाऊं, आप मुझे रिमाइंड करा देना मेरे ईमेल आईडी पे roy@roydigital.in पे, सो दैट यू कैन गेट टू नो. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम ओके तुषार इज अ क्वेश्चन, इंटर्न के लिए कौन सा वेबसाइट है सर? internshala.com. लेट मी जस्ट शो यू माय कंप्यूटर स्क्रीन. गाइस मैं आपको एक वो दिखा रहा हूँ, मेरे एक साइट दिखा रहा हूँ विच इज नॉन एज internshala. internshala में क्या होता है कि यू कैन गेट अ लॉट ऑफ डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, जिसे कहते हैं डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड इंटर्नशिप यहाँ पर होती है, जैसे ऑनलाइन विंटर ट्रेनिंग व्हाटएवर इट इज. बट यहाँ पर आपको क्या करना है, रजिस्टर करना है. ठीक है, यहाँ पर आपको बहुत सारे इंटर्नशिप मिलेंगे डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे, एज यू कैन सी दैट. जैसे फॉर एग्जांपल अभी मैं दिल्ली एनसीआर का ही एग्जांपल लेता हूँ, तो मैं दिल्ली को क्लिक कर रहा हूँ एंड दिल्ली को क्लिक करते ही यू विल फाइंड यहाँ पर आपका ईमेल एड्रेस वगैरह जो भी है आप कर लेना. दिस आर द इंटर्नशिप, जैसे कि ह्यूमन रिसोर्सेज, एडिटोरियल, आप यहाँ पर लिखो कैटेगरी, लिखो डिजिटल मार्केटिंग. फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लिखूंगा डिजिटल, आगे ना डिजिटल मार्केटिंग. सो डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड मुझे यहाँ पर इंटर्नशिप दिखाई गई लाइक दिस. सी बिजनेस डेवलपमेंट, ये तो खैर सेल्स का हो गया, ये डिजिटल मार्केटिंग. ये गुड़गांव में इंटर्नशिप्स है, 5,000 पर मंथ आपको स्टाइपेंड मिलेगा फॉर सिक्स मंथ. सिक्स मंथ का इंटर्नशिप है, सिक्स मंथ का इंटर्नशिप है, 10,000 स्टाइपेंड है. ठीक है, कॉन्टेंट राइटिंग के लिए, डिजिटल मार्केटिंग के लिए 5,000 का स्टाइपेंड है. सो 10,000 फॉर लोकेशन गुड़गांव, तो ये क्या है, 16,000 रुपीज स्टाइपेंड. वाओ, इट इज समथिंग गुड. कॉर्पोरेट एंड मार्केटिंग ब्रांडिंग वगैरह जो करना है डिजिटल मार्केटिंग. सो गाइस इस पर्टिकुलर वेबसाइट में जाकर आप अपने आपको रजिस्टर कर लेना. इस साइट में मैं फिर से साइट का नाम दिखा देता हूँ, विच इज नॉन एज internshala. internshala में जाकर आप किसी भी पर्टिकुलर इंडस्ट्री के लिए एज एन इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो. ठीक है, सो प्लीज मेक श्योर आप इसे कर लेना. नाउ लेट्स टू हैव अनदर क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं. So this type of website domain good. BID थोड़ा सा ना ये जो domain extension है ना BID bid. देखो विनोद, आई वुड से कि आप .com, .in, .co, .in तक तो ठीक है, बट ये जो डोमेन एक्सटेंशन है थोड़ा सा स्पैमी होते हैं एंड पीपल हार्डली बिलीव इन दिस काइंड ऑफ डोमेन नेम. थोड़ा सा ना उनको लगता है कि नो दिस विल नॉट बी अ ट्रस्टेड वेबसाइट. सो आई तो पर्सनली वोंट सजेस्ट यू कि आपको ऐसा कोई डोमेन नेम लेना चाहिए. बट अगर आपने ले लिया तो डिमोटिवेट नहीं हो, काम करो उस पर काम करना सीखो, और जब आपको लगेगा नाउ आई एम सीरियस देन गो एंड बाय अ न्यू डोमेन नेम. सेम इस साइट का कंटेंट उठा के उसमें लगा देना और 301 का परमानेंट रीडायरेक्ट लगा देना. ठीक है, तो उससे क्या होगा कि आपको अगर SEO इसमें हो रखा है तो वो ऑटोमेटिकली उसमें शिफ्ट हो जाएगा. सो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, इस पर काम करो, बाद में आप चेंज कर सकते हो. उज्ज्वल हैज अ क्वेश्चन, सपोस्ट को रैंक होने में कितना टाइम लगता है? उज्ज्वल, डिपेंड्स ऑन ऑप्टिमाइजेशन, कि आपने कितना अच्छा कंटेंट लिखा है, कीवर्ड रिसर्च कितना किया था, कीवर्ड रिसर्च के ऊपर डिपेंड करेगा प्लस आपका ऑप्टिमाइजेशन पे डिपेंड करेगा. तो कितना ऑप्टिमाइजेशन हो रखा है, अगर फॉर एग्जांपल मैं बात करूं कि मेरा जो कीवर्ड है वो ऐसा कीवर्ड है कि उस पे और दूसरा कोई रैंक ही नहीं कर रहा, क्योंकि कोई इसमें कोई किसी ने उस पे कंटेंट लिखा, तो मैं फर्स्ट डे ही रैंक कर जाऊंगा. फर्स्ट डे, सीरियसली आई एम टेलिंग यू. बट अगर मैंने उस कीवर्ड पर रैंक करना चाहा जिसमें ऑलरेडी हजारों वेबसाइट रैंक कर रही है, दे ऑल आर वेरी गुड वेबसाइट, तो डेफिनेटली मैं सालों साल में भी नहीं रैंक कर पाऊंगा. तो इट्स अ वेरी स्पेक्युलेटिव काइंड ऑफ आंसर आई कैन गिव यू, बिकॉज इसमें कोई फिक्स होता नहीं है.
Rocky says another question. I have a YouTube channel. Good. I did not upload any video from last 2 years. Can I start again? My same YouTube channel. Is there any issue? Will come by Google AdSense in future? No, ऐसा कोई नहीं है. Rockies आप same YouTube channel को, but आपको उस YouTube channel का जो credibility है वो बहुत down हो गया है इस time पे. आपको दोबारा उसको prove करने के लिए daily regular frequency में content upload करना पड़ेगा. फिर आपको काफी time में जाके कहीं result दिखना start होगा. But आप उसे start कर सकते हो. ऐसा कोई AdSense में problem नहीं आया होगा. Another question, Shadab, sir, आप placement करवाते हो? Shadab, देखो placement हम देखो मैं अपने आप को यहाँ पर knowledge देने के लिए I am responsible कि whether I can give you the knowledge or not as a digital marketing institute कह लो या फिर digital marketing training center कह लो, but I am not a placement agency, I am not running a consultancy. So placement वो लोग कराते हैं people who are very desperate to get a sale, मतलब जिनको students लेने के लिए कुछ भी बोलना होता है कि स्टूडेंट्स को तो प्लेसमेंट अच्छी आज के डेट में किसी कीमत में प्लेसमेंट बोल दो तो वो समझ जाते हैं कि दिस इज द बेस्ट इंस्टीट्यूट. इस तरह से सेल लेने के लिए जो डेस्परेट होते हैं वो ऐसे झूठे कमिटमेंट करते हैं. बट प्लेसमेंट करवाने का मतलब क्या होता है? आपके पास नॉलेज नहीं है क्या मैं प्लेसमेंट करा दूंगा आपको? इंटरव्यू में आपको ही बैठना है, इंटरव्यू में क्वेश्चंस जो है वो आपको ही फेस करने हैं. और अगर आप उस टाइम पे फेस नहीं कर पा रहे हो तो कोई भी इंस्टीट्यूट आपको प्लेसमेंट नहीं करा सकता. और जो भी प्लेसमेंट के वादे करते हैं या फिर जो भी प्लेसमेंट के लिए कमिटमेंट करते हैं, बिलीव मी मैं उनको ट्रस्ट नहीं करता. आई डोंट नो वेदर मुझे ये कहना चाहिए नहीं चाहिए, बट मैं ट्रस्ट नहीं करता. बट मैं यहाँ से या हमारी टीम प्लेसमेंट नहीं कराती. आई एम सॉरी फॉर दैट कृष्णा जी. बट आपको इतना बेसिक ये तो श्योर है कि आपको इतना नॉलेजेबल कर देंगे कि यू कैन गेट योर जॉब बाय योरसेल्फ, क्योंकि मार्केट में जॉब इतनी अवेलेबल है किसी को प्लेसमेंट की जरूरत कहाँ है. हाउ टू प्रमोट माय ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर? प्रमोट ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर, अगर आपका ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर जो है लाइव है इस टाइम पे, आपका ऑनलाइन वेबसाइट लाइव है, देन आई वुड से कि आप एक काम करो, आप गूगल शॉपिंग एड्स को प्रेफर करो. गूगल शॉपिंग एड्स में पहले आप मर्चेंट अकाउंट बनाओ, एक गूगल मर्चेंट अकाउंट बनाओ, उसको गूगल पीपीसी के साथ सिंक्रोनाइज करो और गूगल एड्स रन करना स्टार्ट करो. बिकॉज अगर आप सोच रहे हो कि आप ऑर्गेनिकली फ्री में अपने शॉपिंग स्टोर को प्रमोट कर दोगे तो इट इज नॉट पॉसिबल. आज के डेट में तो पॉसिबल नहीं है. एनी हाउ अ बिट ऑफ इन्वेस्टमेंट इज रिक्वायर्ड इन योर पीपीसी. नेक्स्ट क्वेश्चन है जॉय सरकार. रॉय सर, आज के टाइम में कीवर्ड का क्या वैल्यू इन द आईज ऑफ गूगल? कीवर्ड का क्या वैल्यू है? कीवर्ड पे तो पूरा गूगल चलता है जॉय. कीवर्ड के बिना तो गूगल इज नथिंग. सो ऑफकोर्स कीवर्ड रिसर्च, अगर मुझे पता नहीं क्वेश्चन किस एंगल से आपने पूछा है, बट अगर मैं बात करूँ कि कीवर्ड की वैल्यू तो बहुत ज्यादा है. विदाउट कीवर्ड सर्च इंजन कैन नॉट इवन सस्टेन. तो आप कीवर्ड रिसर्च को कभी मत छोड़ना. कीवर्ड रिसर्च में बहुत सारी चीजें देखी जाती है, कंपेटिटिव एनालिसिस करा जाता है उसका, उसका वॉल्यूम एनालिसिस किया जाता है, उसका ट्रेंड एनालिसिस किया जाता है, बहुत सारी चीजें हैं कीवर्ड रिसर्च में. अगर आपने क्लास को अच्छी तरह से लिया होगा तो आपको समझ आया होगा कि हाँ कीवर्ड रिसर्च की वैल्यू कितनी अच्छी है. I want to create free YouTube downloading website. नहीं, कभी मत करना तुषार. This is a wrong method because YouTube की videos download करना as per the YouTube it is against their compliance. So YouTube can sue you. अगर आप YouTube की video download करने वाली कोई website ऐसा create कर रहे हो, YouTube आप पे कोई भी case कर सकता है या फिर YouTube आपको ban, Google आपको ban कर सकता है. Don't do that. क्योंकि अगर आप कह रहे हो कि market में ऐसी website है तो वो अपने risk पे है. But I won't suggest you. But अगर करना चाहो तो आपको search engine से ऐसा कोई hope नहीं रखना चाहिए कि Google आपको वे rank देगा, क्योंकि Google आपको ban कर देगा बहुत जल्दी. Now next question देख लेते हैं. Kunal has a question. Sorry, Kamal Ganwani. Sir, if I do SEO and not PPC, then it is hard to rank my site. नहीं, अगर आप SEO नहीं करोगे तो साइट तो रैंक करेगी नहीं. PPC तो होता है कि I am paying and I am getting immediate traffic to my site. That is PPC. PPC के साथ रैंक का तो कोई सवाल ही नहीं है. PPC होता है faster version of SEO. Faster version of SEO मतलब कि SEO में मैं काफी टाइम बाद रैंक करूंगा, PPC में मैं हैंड टू हैंड क्योंकि पैसे देके मैं रैंक कर रहा हूँ. बट पैसे खत्म, रैंकिंग खत्म. बट SEO में क्या है, हैंड टू हैंड रैंक नहीं कर सकते, बट एक बार रैंक आ गया तो वो लॉन्ग टाइम चलेगा. सो दिस इज द मेजर डिफरेंस बिटवीन दीज टू थिंग्स, PPC एंड SEO. सर, वर्ड AI टूल से गूगल एडसेंस अप्रूव हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है. वर्ड AI क्या है? यूजुअल वर्ड AI इज अ स्पिनर टूल, कि स्पिन कर रहे हो आप किसी भी कॉन्टेंट को, और स्पिन करते ही ना कोई भी कॉन्टेंट यूनिक बन जाता है. तो ऑफकोर्स गूगल कभी भी ट्रैक नहीं कर पाएगा कि आपने कोई किसी पर्टिकुलर कॉन्टेंट को स्पिन करके डाला है. स्पिन कर रहे हो, दैट विल बी काउंट एज अ यूनिक.
बट वो स्पिनर अच्छा होना चाहिए, मतलब वो वर्ड एआई इज गुड, अगर आप कोई हल्का फुल्का या फ्री में कोई स्पिनर ढूंढ रहे हो तो वो आपको इतना अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाएंगे, बट वर्ड एआई इज गुड। शादाब इज अनदर क्वेश्चन, सर मैं विदाउट बिजनेस एंड विदाउट जॉब के मंथली कुछ अर्न कर सकता हूँ, हाउ आई मीन अपना बिजनेस स्टार्ट नहीं करता हूँ। क्यों नहीं कर सकते शादाब, आप फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट पे काम करो, लाइक मार्केट में फ्रीलांसिंग के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स अवेलेबल हैं, आप अपने आप को एक किसी पर्टिकुलर डोमेन में अच्छा बनाओ, लाइक आप SEO SMO क्या अच्छा करते हो, आप ईमेल मार्केटिंग अच्छा करते हो, क्या करते हो उस पर आप पहले अपने आपको एक बार रिसर्च करो, अपना एक ब्रेनस्टॉर्मिंग करो, फिर उसके बाद उसकी क्या कहते हैं मार्केट में आप ये बात मतलब मार्केट में ये प्रमोट कर दो कि आई एम अ गुड SEO स्पेशलिस्ट, आई एम अ गुड SMO स्पेशलिस्ट, आई एम एन ईमेल मार्केटर। सो उसके प्रोजेक्ट लो और फिर आप स्टार्ट करो, वो ना जॉब हुआ ना बिजनेस हुआ, इट्स अ काइंड ऑफ फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट, यू कैन स्टार्ट देयर। कनेक्ट वैली इज अ क्वेश्चन, व्हाट इज सर्च कंसोल एंड हाउ कैन आई रिलेट इट विद माय वेबसाइट। सर्च कंसोल इज एन ऑफिशियल SEO गूगल्स प्लेटफॉर्म जिसमें आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक के लिए सपोर्ट मिलता है, मतलब ऑर्गेनिक ट्रैफिक का जितने भी एनालिसिस है या उससे रिलेटेड रैंकिंग से रिलेटेड ऑर्गेनिक रैंकिंग से रिलेटेड जो भी आपको डेटा चाहिए वो आपको सर्च कंसोल में जाके मिलता है, और सर्च कंसोल से जाके ही आप अपने ऑर्गेनिक रिजल्ट्स के ऊपर कुछ ना कुछ एक्टिविटी कर सकते हो, लाइक यू कैन कंट्रोल योर ऑर्गेनिक रिजल्ट्स वाया दिस सर्च कंसोल व्हिच इज गूगल्स ओन प्लेटफॉर्म व्हिच इज नोन एज webmaster.google.com। नाउ अनदर क्वेश्चन हैज, प्लीज मेक वीडियो ऑन फनल्स, श्योर सचिन आई विल ट्राई माय लेवल बेस्ट, बिकॉज मेरे पास जो वीडियोज बनते हैं वो मैं अपने रिसर्च के ऑन बेसिस बनाता हूँ, बट येस मैं इस पर भी काम करूंगा, आई विल हेल्प यू विद दैट। मोहित हैज अनदर क्वेश्चन, सर ओके Now we are having less time. हमारा time over होने वाला है because 8 o'clock तक ही मैं live रहूँगा because हमारा 1 घंटे का live session होता है guys. I hope you will understand because इसके अलावा मेरे पास और session भी है, live session भी है, मुझे class भी लेनी है. So that's all. I hope you will mind. You people won't mind it. So which kind of website should be created, like blogging, e-commerce or anything else that will be a bit of to learn digital marketing more effectively and every field of your course will be covered. Blogging. ब्लॉगिंग अगर कर लोगे तो उसमें सब कुछ आ जाएगा, क्योंकि ब्लॉगिंग में आपको SEO भी सीखने को मिलेगा, ब्लॉगिंग में आपको SMO भी सीख लोगे, ब्लॉगिंग में आप ईमेल मार्केटिंग भी सीख लोगे। ई कॉमर्स क्या है, ई कॉमर्स में अभी आपको कुछ कोई आपके वेबसाइट से कोई प्रोडक्ट तो बाय नहीं करेगा तो डिमोटिवेट हो जाओगे, कोई फायदा नहीं है। ब्लॉगिंग से सीखना स्टार्ट करो, विच इज वेरी इजी। ई कॉमर्स तो बहुत ज्यादा हैवी सॉफ्टवेयर हो जाएगा अभी इनिशियल लर्न करने के लिए। गोपाल, अगर कूपन वेबसाइट आप बनाना चाहते हो वर्डप्रेस में, इजी तो है बट आज डेट में कूपन वेबसाइट की क्रेडिबिलिटी मार्केट में बहुत कम है। फिर भी अगर मैं बात करूँ, आप बना सकते हो वर्डप्रेस में, बट उसके लिए आपके पास एफिलिएशन होना चाहिए, एफिलिएट मार्केटिंग में आपको स्ट्रांग होना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा कि व्हाट टाइप ऑफ कूपन्स यू कैन अरेंज इन द मार्केट। अगर आप किसी डिजिटल मार्केट सॉरी अगर कोई एफिलिएट एजेंसी आपके पास एफिलिएट एजेंसी का कोई भी एक प्लेटफॉर्म आपके पास है, देन यू कैन जनरेट। फॉर एग्जाम्पल देर आर कंपनीज लाइक एडमिट एड, CJ, मैक्स बाउंटी, then impact radius, they people are like you know affiliate agencies होती हैं। यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पर simply आप account बनाओ और उसके बाद वहाँ से आप coupon generate कर सकते हो because they people give the coupons to you। सुरेंद्र सर प्लीज आंसर मी, सुरेंद्र आपका क्वेश्चन तो नहीं मिला नहीं मुझे, अदरवाइज मैं आपको प्लीज आप क्वेश्चन टाइप करो दोबारा, आई एम सॉरी क्योंकि आपका क्वेश्चन मुझे यहाँ पर मिला नहीं। Now, Gaurav has a question, sir, will we be told to link my blogs to the subscribers so that whenever I post a blog, it is informed to the subscribers, so email automatically, best plugin for it. Mail Poet, या फिर, अरे उस blog, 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 so, उस plugin का नाम क्या था? Mail Poet तो मुझे साफ याद है, because मैं खुद भी use करता हूँ। गौरव आपका क्वेश्चन का आंसर ये है, मेल पोइट एक बहुत अच्छा प्लगइन है, जब भी आप कोई भी नया ब्लॉग लिखोगे ना वो ऑटोमेटिकली सबको ईमेल कर देगा, बट उसका जो ईमेल वर्जन है वो प्रीमियम है। 2000 सब्सक्राइबर्स तक तो फ्री में यूज कर सकते हो, बट 2000 सब्सक्राइबर्स के ऊपर वो प्रीमियम हो जाएगा। हाँ, एक और प्लगइन है न्यूज़लेटर के नाम से एक प्लगइन है, वो भी सेम काम करता है क्योंकि आपका जो पर्पस है वो सॉल्व कर देगा, बट अगेन प्रीमियम है, 2000 ईमेल से ज्यादा करोगे तो प्रीमियम हो जाएगा। कनेक्ट वैली वेबमास्टर टूल इज सर्च कंसोल गूगल का, अभी मैंने आपको ऊपर आंसर दिया था, आई डोंट नो आप उस पे थे या नहीं थे, बट ऊपर मैंने आंसर दिया था। गाइस सब्सक्राइब तो किया है ना सबने, सबने अभी तक सब्सक्राइब कर लिया होगा, आई होप, प्लीज सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज आप लोगों को पता नहीं अभी तक यू डिड यू फील द सेशन वर्थ और वैल्यूएबल और नॉट, बट सब्सक्राइब इसलिए कर लो क्योंकि मैं लाइव जाता हूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, और बेल आइकन क्लिक कर लेना, इससे क्या होगा मेरे ना नोटिफिकेशन आपको आपको मोबाइल पे ही मिल जाएगा करेंगे।
वेबमास्टर इज अ टूल वेयर सर्च गूगल का ही सर्च कंसोल है ये. गूगल के जितने भी ऑर्गेनिक रिजल्ट्स के ऊपर जो भी अगर कमांड रखना है या फिर कंट्रोल करना है दैट इज थ्रू वेबमास्टर टूल. ओके नाउ गाइस दैट्स ऑल फॉर द डे एंड आई होप इट्स 8:01 मतलब 8:01 हो चुका है तो हमारा सेशन यही समाप्त होता है. आई होप गाइस यू पीपल लाइक दिस सेशन एंड अगर आपने लाइक किया है तो क्या आपने अभी इस पर्टिकुलर लाइव सेशन को लाइक किया है लाइक मतलब क्लिक वाला लाइक. सो गाइस अगर नहीं किया तो प्लीज डू दैट बिकॉज मोटिवेशन थोड़ा उससे आता है क्योंकि लाइव जाने का रीजन यही है कि मुझे आप लोगों से मोटिवेट होना है दैट यू पीपल आर लविंग माय सेशंस एंड सो दैट आगे भी मैं इसको कंटिन्यू कर पाऊँ. ये सब फेसबुक लाइव सेशंस वाज गुड. थैंक यू कमल, थैंक यू वेरी मच. सो गाइस और भी कोई क्वेश्चन हो तो डेफिनेटली मैं लाइव नेक्स्ट टाइम जाऊँगा तो उसके लिए बचा के रखना. और यू कैन सिंपली डू वन थिंग, आप मुझे फेसबुक मेरे फेसबुक पेज में जाके आप मुझसे वहां पर क्वेश्चंस पूछ सकते हो तो आई विल रिप्लाई यू बैक देयर आल्सो. ठीक है सो गाइस दैट्स ऑल फॉर द डे एंड आई एम सॉरी टू से दैट अगर इसमें से किसी का कोई भी क्वेश्चन जो है वो मिस हो गया तो आई एम रियली वेरी सॉरी एंड दैट इज नॉट इंटेंशनली दैट आई हैव डन बट आई ट्राइड कि मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों का क्वेश्चन आंसर कर पाऊँ. सो गाइस वन थिंग एक और गाइस जाते जाते एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बोलना चाहता हूँ. प्लीज डोंट लीव दिस सेशन एज ऑफ नाउ. कल से आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू आर Amazon affiliate partner. आप Amazon के affiliate partner हो या नहीं हो I don't know. But मैंने तैयारी पूरी कर ली है because I am an official Amazon affiliate partner. जिसमें कल से ग्रेट इंडिया सेल स्टार्ट होने वाला है आपको पता है. उसके लिए Amazon ने बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं तैयारी कर रखी है. उसने बहुत प्रमोशन कर दिया. मुझे सिर्फ थोड़ा सा पुश करना है. लाइक अगर आप affiliate marketer हो Amazon के तो प्लीज़ कल से 3 दिन तक Amazon का affiliate Amazon का ग्रेट इंडिया सेल चलने वाला है जिसमें पूरी इंडिया बैठती मतलब पूरी इंडिया ना वेट करती है कि Amazon से बाय करने के उस टाइम पे सस्ते सामान मिलते हैं. इस टाइम पे अगर आपने affiliate मार्केटिंग कर लिया तो बिलीव मी आपको आप 3 दिन में 70-80,000 रुपीज की अर्निंग आराम से कर लोगे जो कि मैं तो तैयार हूँ बिकॉज आई एम रेडी. और मेरे टारगेट है मिनिमम 1 लाख रुपीज का एफिलिएट इनकम करना इन दिस नेक्स्ट 3 डेज. उसके लिए मेरे सारे जो कैंपेन्स वगैरह है रेडी है एंड एवरीथिंग इज रेडी. अगर आपको करना है तो आप कर लेना बिकॉज मैं अभी आपको पूरा सिखा तो नहीं पाऊंगा वो स्ट्रैटेजी कैसे करना है बिकॉज कल अब ज्यादा टाइम रह नहीं गया. 12 बजे से स्टार्ट हो जाएगा, 4 घंटे हैं. तो फिर भी मैंने आपको एक आइडिया दे दिया. प्लीज डू दैट. अगर आप Amazon या कभी भी आप ये बिग बिलियन डे फ्लिपकार्ट का आता ना तो बी रेडी फॉर दिस क्योंकि आप एक डिजिटल मार्केटर हो. आप लोगों के लिए ये टाइम बहुत एक फ्रूटफुल और एक लाइक दिस इज द अपॉर्चुनिटी कि हम ढूंढते हैं हम एफिलिएट मार्केटर्स. राइट नाउ लेट मी सी. सॉरी सर मैं एक कॉल आ गई थी इसलिए मैं सुन नहीं सका. ओके शादाब नो प्रॉब्लम इट्स ऑल डन. शादाब इज अ क्वेश्चन आप मुझे एक बार और बता सकते हो विदाउट जॉब विदाउट बिजनेस में कुछ मंथली आना होता है. बिल्कुल एफिलिएट मार्केटिंग अभी मैंने वही बताया शादाब कि एफिलिएट मार्केटिंग से हम यही करते हैं कि हम जॉब वगैरह ना करके ना आराम से इन एफिलिएट इनकम वगैरह से वो इजिली अर्न कर लेते हैं. तो नेक्स्ट टाइम मैं जरूर बताऊंगा कि आप अमेजोन से एफिलिएट इनकम कैसे जनरेट कर सकते हो. आप प्लीज फोकस करो. ठीक है अफजल एज अ क्वेश्चन सर Amazon what is this Amazon affiliate. देखो आई थिंक सो टाइम तो हो गया है बट स्टिल आई कैन से दैट कि मैं आपको फ्यूचर में जरूर बताऊंगा आने वाले सेशंस में. खैर अभी तो टाइम नहीं है. Amazon का affiliate क्या होता है कि अगर आपने Amazon में कोई भी सेल आपके थ्रू होता है. सेल मतलब कुछ नहीं सिर्फ आपको उसको भेजना होता है Amazon पे अपनी वेबसाइट से Amazon की वेबसाइट में भेजना है और अगर उसने कुछ बाय कर लिया Amazon से तो यू विल गेट अ सेल. अब नाउ Amazon खुद इतना प्रमोट कर रहा है कि कल से उसका ग्रेट इंडिया सेल चालू होने वाला है. इट मींस सब जानते हैं कि Amazon में ग्रेट इंडिया सेल में बहुत कम प्राइस में प्रोडक्ट मिलते हैं तो लोग वेट करते हैं. अब मुझे क्या करना है अपने ऑडियंस को सिर्फ और सिर्फ पुश करना है Amazon की वेबसाइट पे. जहां वो Amazon की वेबसाइट में जाएंगे क्यों जाएंगे क्योंकि उनको बाय करना है प्रोडक्ट उसमें बाय करना है. मैंने उसके लिए ब्लॉग वगैरह तैयार रखे हैं तो कुछ ब्लॉग में मैंने ये मेंशन किया कि किसी को ये प्रोडक्ट क्यों बाय करना है किसी को प्रोडक्ट क्यों बाय करना है. तो मैंने सिर्फ उनको इन्फ्लुएंस किया उनको कन्विंस किया है तो वो जाके वहां से प्रोडक्ट बाय कर लेंगे. और ऐसे अगर मेरे पास मेरे 1,000 कस्टमर्स भी वहां से बाय कर लेते हैं तो पर कस्टमर पे अगर मैं सोचूं कि 100 रुपीज का मेरा कमीशन जनरेट होगा तो आई एम सॉरी 1,000 × 100 इक्वल्स टू 1 lakh rupees. तो 1 lakh rupees आपका जनरेट हो जाएगा फ्रॉम Amazon और वो Amazon आपको नेक्स्ट मंथ एज अ एफिलिएट पे आउट पे कर देगी. सो दैट इज व्हाट एग्जैक्टली द Amazon मतलब एफिलिएट मार्केटिंग यही होता है. तो डिजिटल मार्केटिंग में मेजरली लोग फोकस एफिलिएट मार्केटिंग ही करते हैं. गाइज कर लो प्लीज डिजिटल मार्केटिंग कोर्स करना बहुत जरूरी है. आई डोंट नो मैं कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ कि आप मुझसे करो बट डिजिटल मार्केटिंग कहीं से तो कर लो.
I'm seriously saying, guys, मेरा कोई इंटेंशन नहीं है आपको ये कहने का. वैसे भी मैं तो ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग आप लोगों को करवा ही रहा हूँ, बट अगर आपको कहीं से भी ऑफर मिल रहा है या कुछ भी आपको ऑप्शन मिल रहा है ना डिजिटल मार्केटिंग सीखने का, राइट टाइम है, बिकॉज इंडिया में इसका बहुत स्कोप चल रहा है. एफिलिएट मार्केटिंग, बिजनेस प्रमोशन, ब्लॉगिंग, एडसेंस, यूट्यूब, लोग यूट्यूब से कितना अर्न कर रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे अर्न कर रहे हैं, तो दे कैन डू दैट. So guys, that's all. I'm sorry. I cannot take any more questions here because my next session, jo hai, that is my class, my online class, start on wali thodi der mein. So I need to go and I need to take at least 15 minutes of breather. Uske baad mera class start hoga. I hope guys you enjoyed this session. Agar aapne session ko enjoy kiya hai, mujhe pata nahi aap logon mein se kitne logon ne like kiya nahi kiya session ko, but I want ki aap please like kar lo. सेशन को लाइक कर दो और सब्सक्राइब अगर अब तक चैनल को नहीं किया ना सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज मैं हर सैटरडे क्वेश्चंस करूंगा लाइव जाने की, और मैं करता हूँ आपके ऐसे ही क्वेश्चंस मैं हर सैटरडे लेता हूँ, नो मैटर आप मेरे स्टूडेंट्स हो या नहीं हो. दैट इज इन जनरल कोई भी मुझसे क्वेश्चन पूछेगा तो मैं उसके आंसर देने की कोशिश करता हूँ. सो दैट्स ऑल फॉर द डे गाइस. थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग दिस सेशन एंड आई एम रियली ग्लैड टू गेट यू पीपल हियर इन दिस लाइव सेशन. सो दैट्स ऑल गाइस. हैव अ नाइस डे एंड गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. नमस्ते टू ऑल ऑफ यू वंस अगेन.